हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मेरा जो है कुछ लोगों की रिक्वेस्ट पे बना रही हूँ मैं। उनकी रिक्वेस्ट आई हुई थी कि जैसे सर्दी हो जाती है, सर्दी जुकाम हो जाता है या साइनस हो जाती है, साइनोसाइटिस, और ऐसी जब प्रॉब्लम आती है तो नाक से सांस लेना बहुत मुश्किल होता है, रात में भी और दिन में भी। फिर हम चाहे कोई भी उपाय कर लें उससे हमको निजात नहीं मिलती। तो उसके लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट उन्होंने पूछा है कि कुछ इस तरह से पॉइंट बताइए जिसमें हमें इंस्टेंट हमको रिलीफ मिले उससे। ठीक है, उन्हीं की रिक्वेस्ट पर बना रही हूँ कि अगर किसी के साथ भी इस तरह से होता है, सर्दी जुकाम हो, या जैसे कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि बाहर भी इंसान चला जाता है, और ऐसे इस तरह सर्दियों में मैंने देखा अक्सर जाते हैं जहां बर्फ गिर रही है, ऐसी जगह चले जाते हैं तो भी उन लोगों को जैसे अस्थमा होता है जिन लोगों को, और बड़ी जल्दी उनको सर्दी पकड़ लेती है, ऐसे लोगों को तो और भी ज्यादा प्रॉब्लम होती है। तो उनके लिए एक पॉइंट है एक्यूप्रेशर पॉइंट। जब भी कभी इस तरह से कोई हो किसी को भी, तो ये नोज के आसपास इधर पे, ये दोनों तरफ इस तरफ ऐसे जोर से प्रेशर देना है। मतलब ऐसे प्रेशर देना है इस पर कि मतलब जो हमारी बोन है, हड्डी है यहाँ पर, उस पे भी प्रेशर पड़ना चाहिए। इस तरह से आपको देना है, 5 मिनट देना है, सुबह 5 मिनट शाम, इस तरह से। तो जब इस तरह से आप देंगे आपको वैसे ही लगेगा, 1-2 मिनट के अंदर लगेगा कि हाँ बिल्कुल खुल गई और सांस लेने में कोई दिक्कत भी नहीं हो रही। ऐसे कीजिए आप। थैंक यू।